हाँ जी दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा कि तिली को किस तरह से लोड करवाना चाहिए और क्या क्या करना चाहिए, जिससे आप लोगों की तिली जो है वो गिरे भी नहीं और उसका क्या माहौल होगा, क्या सूरत हाल होगी, ये भी इंशाल्लाह आप लोगों के साथ डिस्कस करते हैं। भाईजान, अगर आप लोगों के पास इन्वेस्टमेंट है तो फिर आप लोगों ने सबसे पहले जिस तरह ये ढेरियाँ लगी हुई हैं ना, एक एक ढेरी के पास आप लोगों ने तराड़ लेके जानी है। जब आप लोग तराड़ लेके जाएंगे उसको है दोनों हाथों से ना ऊपर गिरा लेना है तराड़ के ऊपर। जैसे वो तराड़ के ऊपर गिरेगी तो आप लोगों ने ना उसे उठाकर लोगों को कहना सोटो के साथ ना इसकी छांटी करो। तो जब उसकी छांटी हो जाएगी ना, उसके बाद अगला स्टेप शुरू होगा। छांटी करनी है एक बार, फिर उन्हें वापस खड़ा कर देना, फिर एक दिन बाद फिर छांटी करनी है। छांटी करने के बाद एक दिन के बाद फिर आप लोगों ने दोबारा ये वाला काम शुरू करना है। पिछू खलियाँ था जिसलिए मैं आया। ये वाला दो जो ऑप्शन आप लोगों को मैंने बता दें, पहले तो ये वाले दो ऑप्शन होते हैं। उसके बाद अगर आप लोगों के पास पैसे कम है, यानी कि इन्वेस्टमेंट नहीं है और आप लोगों को कैश चाहिए, तो आप लोगों को इस तरह करना चाहिए। जिस तरह ये आप लोगों के सामने ना ढेरियाँ लगी हुई थी, तो मैं काफ़ी ध्यान से ना इन्हें उठवा कर ना ट्राली में लोड करवा रहा हूँ। फ़िलहाल इन्वेस्टमेंट है पर हम लोग कुछ एकड़ के साथ इस तरह कर रहे हैं। फिर उसकी एवरेज का सिस्टम लगाएंगे, फिर जो दूसरे एकड़ होंगे उनका हिसाब लगाएंगे, फिर आप लोगों को बताएंगे कि ये क्या सूरत हाल है, क्या सिस्टम है, इसमें तिली की बाई में कोई फ़ायदा है या नहीं फ़ायदा है, ये आगे लगानी चाहिए या नहीं लगानी चाहिए, इसके साथ हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। इंशाल्लाह इसका मुकम्मल आप लोगों को रिव्यू दूंगा जब मैं अपने दूसरे प्लाट पे जाऊंगा ना, तो आप लोगों को बताऊंगा उसकी क्या सूरत हाल है, क्या माहौल है। वो भी सब भाइयों के साथ ज़रूर डिस्कस करूँगा। फ़िलहाल ये जब उठा के ले आते हैं तो जो रास्ते में गिरना होता है वो ही कुछ गिरता है, बाकी जो है ना तकरीबन उसके अंदर ही जाके गिरता है ट्राली के। अगर आप लोग इस तरह करेंगे, हम एक एकड़ के अंदर बड़ी सी तराड़ लगा देंगे और उन्हें कहेंगे कि इधर उधर से उठा के लेके आओ, तो वो ट्राली वाला सिस्टम ही हो रहता है। इसी में आप लोगों का लॉस है, यानी कि ना वो जब करेंगे ना आप लोग, तो फिर भी वो ना इधर उधर गिरता रहेगा, उसमें ना इतना मज़ा नहीं है। ये मैं आप लोगों को बता दूँ। अगर आप लोग एक एक ढेरी के पास नहीं ना लेके जाते, तो उससे फिर बेहतर है ये कि आप ट्राली में डाल के थ्रेशर में डाल देते, वो ज़्यादा बेस्ट है। बाकी अंकल जमाल है हमारे जो लेबर के ठेकेदार हैं, ये लोड करवा रहे हैं। ये इनका ठेका, तो ये तो कहते हैं बस जान छुड़वाने वाली करते हैं। ये कहते हैं रात ना गुजरे और हम ये सारा उधर उधर उठा के फेंक दे और बस थ्रेशर में से गुजार दे और आराम सुकून से अपना साइड पे अपने पैसे लेके सुकून से टाइम गुजारें। और बाकी दोस्तों, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें मज़ीद ऐसी वीडियोज़ के लिए। बहुत शुक्रिया सब दोस्तों का।